तो गाइज कैसे हो तुम लोग। और अभी मैं हाईवे पर आया हूँ। ये देख सकते हो भाई क्या लगा है। इसका साउंड सुनाऊंगा मैं। एससी प्रोजेक्ट फुल सिस्टम वो भी। तो गाइज इधर लोगों का घर है, तो इधर से थोड़ा सा आगे चलते हैं, उसके बाद सुनाऊंगा। तो गाइज अभी साउंड सुनाऊंगा तुम लोगों को, कैसा आ रहा है बताना कमेंट करके। और सबसे पहले यार इसको निकालते, ये बहुत ही ख़राब दिखने में लग रहा है। वेट मेरा ग्लाव्स निकाल खोल लेता हूँ पहले। ये बहुत ही गंदा लग रहा था। हाँ अभी कैसा आ रहा है लुक बताओ कमेंट करके भाई। और अभी तुम लोगों को साउंड सुनाता हूँ। एससी प्रोजेक्ट वो भी फुल सिस्टम भाई। साउंड बताना कैसा लगा, और अभी चला के भी सुनाऊंगा भाई। और ये आइडियल पे सुन सकते हो कैसा है। चलो भाई। भाई रास्ता ख़राब है, बाइक भगा नहीं पा रहा हूँ मैं। और आवाज़ कैसा आ रहा है भाई बताना एससी प्रोजेक्ट का। ये देख सकते हो भाई रास्ते का हालत देखो भाई। पहले सही रास्ते पे चला जाता हूँ, उसके बाद साउंड सुनाऊंगा भाई। और आगे रास्ता सही नहीं है, मैं और भी आगे जाऊंगा तुम लोग को साउंड सुनाने के लिए। ये रोड यार 4-5 साल हो गया, अभी तक हो रहा है भाई। भाई साहब ऑफ रोडिंग कर रहा हूँ भाई नेशनल हाईवे पर। देख सकते हो भाई नॉर्थ ईस्ट का रास्ता देख सकते हो भाई। अपनी गांड में डाल लो यार पैसा माता। ये R15 नहीं है भाई, ये थार है थार, समझ रहे हो ना भाई साहब। ये मादारचूत जब से आया है भाई तब से परेशान हूँ। ये मुदी कुत्ते का बच्चा मादारचूत। ये अभी मिला भाई रास्ता से ही। और अभी साउंड सुनो भाई साउंड। भाई भाई मरते मरते बचाओ यार।
साउंड सुन सकते हो बाइक का। और इतना अच्छा भी नहीं मिला भाई रोड, वरना और भी भगा था इसको। भाई बाइक का साउंड कैसा आ रहा है बताना कमेंट करके भाई, मुझे तो एक नंबर लग रहा है। रियल लाइफ में सुनोगे ना भाई तो काफी बढ़िया आवाज है भाई, लगता है 400-500 सीसी का बाइक है। लगता नहीं है भाई 150 सीसी का बाइक है ये। तो गाइस ये थोड़ा सा जगह अच्छा है। तो गाइस अभी जा रहा हूँ भाई घर पर, तो इधर से अभी फिर से खींचते हैं बाइक को। भाई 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 ऐसा रोड अगर मिल जाए ना भाई मज़ा आ जाता। सो गाइस एससी प्रोजेक्ट का साउंड कैसा लगा आप बताना कमेंट करके मुझे यार, काफ़ी बढ़िया लगा यार मुझे तो। मैं इसको निकालने की सोच रहा हूँ, ये एग्जॉस्ट खुलने का सोच रहा हूँ, चेंज कर लूँगा यार, वरना पुलिस पकड़ लेता है यार। दूर कहीं पे जा नहीं पाता हूँ इसकी वजह से भाई, वैसे ही गाँव में चक्कर देना पड़ता है। और मेरे घर से अभी मैं शायद से 30 किलोमीटर दूर होऊंगा ही, क्योंकि भाई हमारे इधर हाईवे नहीं है, और जो भी हाईवे मिलता है ऐसा मिलता है भाई साहब, ये हाईवे है भाई। आहा आहा काफ़ी मज़ेदार हाईवे है। आहा वो भाई साहब, भाई इधर तो मेरा अंडा फट गया था अभी। काफी ठंड लग रहा है मुझे। ओ भाई साहब पटाखा सुन सकते हो भाई।
भाई साहब, ओ भाई। सो गाइस बैटरी डाउन हो गया था कैमरे का, और अभी जा रहा हूँ यार सिटी पर एक टी शर्ट लूँगा मेरे दोस्त के लिए। अभी लिया है टी शर्ट, अभी पहन रहा है भाई साहब। ठंड लग रहा है इसको, मादा चूत। एक टी शर्ट लेने में रात को दिया भाई। और आज का हाइपर राइडिंग कैसा लगा भाई बताना कमेंट करके। एससी प्रोजेक्ट का साउंड अगर अच्छा लगा है तो भाई लाइक कर देना। ये हाइपर राइड यहाँ तक ख़त्म होता हूँ, और अभी दूसरी ब्लॉग के लिए भाई वीडियो बनाऊँगा। एक साथ दो ब्लॉग, समझ रहे हो ना, डबल मेहनत।